एक यहूदी बच्चा आपकी मजलिस में कभी कभी आता था, कुछ दिन से आया नहीं। आपने पूछा वो बच्चा नहीं आ रहा, कहा जी वो बीमार है। कहा चलो उसका हाल पूछें। यहूदी हाल पूछने के लिए 7 मील बनु कुरैजा खुबा से उधर रहते थे, उस तरफ 7 मील का फासला था। मेरे नबी पैदल गए उस बच्चे का हाल पूछने। इंसान की कीमत बतौर इंसान, इंसान की कदर बतौर इंसान।